गुड इवनिंग एवरीबॉडी, सभी को नमस्कार। आई एम डॉक्टर अशोक ईटी, जॉइंट डायरेक्टर आयुष अंडर सीजीएचएस। आई वेलकम ऑल द पार्टिसिपेंट्स फॉर द टुडेज वेबिनार ऑन योगा अंडर द आयुष वेबिनार सीरीज। थर्ड वेबिनार ऑन योगा इज शेड्यूल्ड टुडे। टुडेज टॉपिक इज मैनेजमेंट ऑफ डायबिटीज बाय डॉक्टर आई एन आचार्य and demonstration by Sri Satyendra Kumar, yoga therapist from Morarji Desai National Institute of Yoga. Dr. Acharya is conducting series of yoga webinars on different aspects, like on 23rd March we had a lecture on yoga as a preventive medicine and a demonstration by Lalit Madanji, and on 27th April Yoga for Immunity Development by Acharya ji and Lalit Madan ji. आज पार्टिसिपेंट में कुछ लोग नया भी होंगे, इसलिए डॉक्टर आचार्य का परिचय करना जरूरी है। डॉक्टर आचार्य इज हैविंग मोर देन 20 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस इन द फील्ड ऑफ योगा। सर डिड हिज BNIS एंड MA इन फिलोसफी एंड MPhil इन योगा आल्सो। ही वर्क एज अ डायरेक्टर Central Council for Research in Yoga and Naturopathy, New Delhi. Worked as a in charge joint advisor under Ministry of Ayush. Authored few books on yoga and presently working as a program officer in Morarji Desai National Institute of Yoga in New Delhi. And Satyendra Jain Kumar, today's demonstrator working as a yoga therapist in Morarji Desai National Institute. और आज एक सूचना आप लोगों के लिए है। ड्यूरिंग द लास्ट पार्ट ऑफ टुडे सेशन वी आर गोइंग टू प्रोवाइड 15 मिनट्स टाइम टू क्लियर योर डाउट्स फ्रॉम द एक्सपर्ट्स एंड इट इज रिक्वेस्टेड दैट डोंट आस्क एनी क्वेश्चंस और डाउट्स इन द मिडिल ऑफ द सेशन, बट यू कैन राइट एंड सेंड योर डाउट्स इन चैट बॉक्स प्रोवाइडेड। सो लेट अस स्टार्ट टुडे सेशन ऑन योगिक मैनेजमेंट ऑफ डायबिटीज by Dr. Acharya ji. Please sir, Dr. Acharya. Thank you very much Dr. Ashok ji. The outset, I'd like to thank the CGHS authorities for giving us an opportunity to be part of this webinar series. Today we are trying to discuss the yogic management of diabetes. In the pretext of corona pandemic, the management of diabetes becomes all the more important. Before getting into the discussion about how and what yoga can do in the management of diabetes, let us try to understand what exactly is diabetes and what is the problem which are being encountered during the diabetes. As we all know, diabetes is one of the major non-communicable diseases, which refers to a group of heterogeneous health problems. Means, एक बार diabetes आ जाती है तो उसके साथ कई सारे problems या we can say complications जुड़ जाते हैं, इसलिए हम इसको heterogeneous health problems कहते हैं. Mainly characterized by hyperglycemia, that is high blood glucose level. It also disturbs the carbohydrate, fat and protein metabolism, and it is caused by absolute or relative deficiencies in the insulin action and or insulin secretion. The main physiology, we can say, pathophysiology, what we see in the diabetes mellitus is
mainly the insulin problem, either the insulin deficiency in the insulin action or defective insulin secretion or like that. Again, there are two types of diabetes mellitus. One is insulin dependent diabetes mellitus, popularly known as IDDM, mainly seen in the young ages. It may also be called as juvenile diabetes sometimes. And type 2, which is the most common among the diabetes, is a non-insulin dependent diabetes, which is mostly in the seen in the adults. It is an endocrine disorder, as we know, with the manifestations of a metabolic disease. The classical symptoms by which this disease is recognized are excessive thirst, that is called polydipsia. Another is excessive or frequent urination, that is polyuria, and excessive hunger, that is polyphagia. And of course, that ultimately leads to the weight loss condition. Polydipsia mainly due to the plasma glucose hyperosmolarity. Polyuria is due to excess fluid intake and glucose-induced osmotic diuresis. Polyphagia is due to glycosuria and negative calorie balance. Weight loss, of course, due to the calories lost as glycosuria, leaving a negative calorie balance. And of course, that also accompanied with all these symptoms are also accompanied with poor wound healing, gingivitis, blurred vision, etc. The main symptoms, if you summarize in this way, that is polydipsia, polyphagia, blurred vision, smell of acetone in the breath, sometimes some gastric problems will also be there. Under the urinary problem, polyuria or glycosuria, and respiratory symptoms also sometimes will be there in the form of hyperventilation. And the overall, there is a weight loss problem. Now, why hyperglycemia? The main problem, what we see as a symptom, is the hyperglycemia. It is because of the stomach changes the blood into the glucose, as we know. Then the glucose enters into the bloodstream. You can see in the picture. Third, the pancreas makes little or no insulin because of the various reasons. Little or no insulin enters the bloodstream, and there is a decreased glucose metabolism, which in which condition the glucose builds up in the bloodstream. That is being reflected or shown as a hyperglycemia. Now, the type 1 diabetes characterized by a complete insulin insufficiency due to non-functioning of the beta cells of islets of Langerhans of pancreas. Pancreas mein jo beta cells hai, usme wo jo beta cells hai insulin ko secrete karta hai. Kai baar kuch problem ke wajah se, there may be a complete insufficiency of the beta cell dysfunctioning, because of which there is no insulin at all. Us taraf ke condition develop hota hai. And they require type 1 diabetes, jo patients hai, they require exogenous insulin for the life support in the form of insulin injection, mainly to prevent the development of the ketoacidosis. Mostly autoimmune disease ka nature hota hai, which damages the beta cells. वैसे autoimmunity का मतलब आप लोग समझते होंगे. हमारा ही अपना डिफेंस जो सिस्टम है, इम्यून सेल्स है, वो अपना ही सेल्स को एनिमी मानकर उसको
ख़त्म करने के लिए कोशिश करता है इन लुसिड लैंग्वेज आई एम एक्सप्लेनिंग दिस दैट इज़ मेनली कॉल्ड एज ऑटो इम्यून डिजीज़। इस वजह से हमारा अपना ही जो हेल्दी सेल्स है वो उसका डेथ हो जाता है या उसकी जो नंबर है कम हो जाता है, तब जाके ये प्रॉब्लम अराइज हो जाता है। नाउ कम्स टू दी टाइप 2 डायबिटीज़, में क्या होता है, मेनली कैरेक्टराइज्ड बाय दी क्रॉनिक हाइपरग्लाइसीमिया। जैसे हमने बताया हाइपरग्लाइसीमिक कंडीशन क्यों होता है, क्यों होता है आपने देख लिया। टाइप 2 में देर इज़ ए क्रॉनिक मतलब लॉन्ग टर्म हाइपरग्लाइसीमिया, ग्लाइसीमिक कंडीशंस प्रिवेल होता है एसोसिएटेड विद माइक्रोवैस्कुलर एंड मैक्रोवैस्कुलर कॉम्प्लिकेशंस। मतलब माइक्रोवैस्कुलर के हिसाब से देखेंगे तो आइस का प्रॉब्लम हो सकता है, मैक्रोवैस्कुलर के हिसाब से देखेंगे तो हमारा हार्ट का हार्ट में या कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम हो सकता है। जनरली अराइजेस फ्रॉम ए कॉम्बिनेशन ऑफ इंसुलिन रेजिस्टेंस एंड द बीटा सेल डिसफंक्शन। दो बात आपको क्लियरली अंडरस्टैंड करना चाहिए। एक कंडीशन पर इंसुलिन सफिशिएंट मात्रा में रिलीज होता रहता है, मतलब अपना जो बीटा सेल्स है या पैंक्रियास है लैंगरहैंस ऑफ आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस से बीटा सेल्स सही मात्रा में और जितना चाहिए इतना इंसुलिन को प्रोडक्शन करता रहता है। लेकिन इन सच कंडीशन जो इंसुलिन रेजिस्टेंस होता है, मतलब इंसुलिन जिस जगह पे जाना चाहिए वो देर इज़ ए रेजिस्टेंस इन दैट पर्टिकुलर सेल्स और द एरिया एंड दैट लीड्स टू हाइपरग्लाइसीमिक कंडीशन। दूसरा जैसे हमने बताया कि हो सकता है कि इंसुलिन प्रोडक्शन ही कम हो गया बिकॉज ऑफ द बीटा सेल डिसफंक्शन है या कुछ अन्य कारण से। ये दो कारण से मेनली टाइप 2 डायबिटीज़ का प्रॉब्लम आता है। रिलेटिव बट नॉट कंप्लीट इंसुलिन डिफिशियंसी है टाइप 2 में, इसमें कंप्लीट डिफिशियंसी तो नहीं होता है लेकिन देर इज़ अ रिलेटिव डिफिशियंसी ऑफ द इंसुलिन इन द टाइप 2 डायबिटीज़ केसेस। अभी देखिए कॉसेस क्या क्या होगा। हो सकता है कुछ जेनेटिक, हम आमतौर पर देखते हैं कि हमारे फादर को हो गया या फैमिली में किसी को हो गया तो हम भी उसको कैरी कर लिया या उससे आगे भी ऐसे ट्रांसफ़र होते गया इस तरफ से। टू मच ऑफ फूड विद टू मच एनिमल फैट समटाइम्स मे कॉज टाइप 2 डायबिटीज। नॉट इनफ एक्सरसाइज दैट मे बी आल्सो वन ऑफ द कॉज। 1% ऑफ जीन्स इनहेरिटेड फ्रॉम द पेरेंट्स मेक यू हंग्री, मतलब ज़्यादा खाने का एक जो टेंडेंसी है वो डेवलप हो सकता है, उस वजह से देर इज़ ए ओवरवेट नीड एक्स्ट्रा इंसुलिन एज बॉडी बिकम्स रेजिस्टेंस एंड अनदर सेट ऑफ जीन्स कॉसेस ग्रेटर इंसुलिन रेजिस्टेंस। एक तो जो ओवरवेट के हिसाब से जो इंसुलिन रेजिस्टेंस डेवलप हो जाता है एक तरफ से, दूसरी तरफ से कुछ सेट ऑफ जीन्स वो भी इंसुलिन रेजिस्टेंस को डेवलप कर सकता है। दी अदर सेट ऑफ जीन्स इनहेरिटेड फ्रॉम द पेरेंट्स मेक आइलेट सेल्स इन द पैंक्रियास वेयर आउट अर्ली। मान लीजिए ज़्यादा उम्र भी नहीं हुआ या एट द एज ऑफ 30, 40 or 50 में ही जो पैंक्रियास का जो इंसुलिन प्रोडक्शन करने वाला जो सेल्स है बीटा सेल्स है उसका वेयर एंड टेयर बहुत जल्दी शुरू हो जाता है। कैन नॉट मेक इनफ इंसुलिन, जितना मात्रा में इंसुलिन प्रोडक्शन होना चाहिए शरीर में वो इतना इंसुलिन प्रोडक्शन हो नहीं पाता है। रिजल्टेंटली बॉडी नीड्स मोर इंसुलिन बट कैन नॉट प्रोड्यूस इट। एंड अनदर दीज थिंग्स इज फैटी डिपॉजिट्स इन द पैंक्रियास कॉज इवन मोर डैमेज एंड दैट अल्टीमेटली लीड्स टू द सिम्टम्स ऑफ द symptoms related to the type 2 diabetes mellitus and you'll be or a person is labeled as a diabetic patient. Now what is basically insulin resistance, humne thoda bahut to bataya aapko. major defect in the individuals with type 2 diabetes mein jo
टाइप वन में तो हमने बताया कि बीटा सेल डिस्फंक्शन की वजह से या कुछ अन्य कारण से इंसुलिन प्रोडक्शन ही नहीं हो रहा है ना, बट इन दी टाइप टू डायबिटीज मेलाइटस द मेजर डिफेक्ट इज और द कॉज इज द इंसुलिन रेजिस्टेंस, दैट इज बिकॉज ऑफ द रिड्यूस्ड बायोलॉजिकल रेस्पॉन्स टू इंसुलिन द टारगेट सेल्स आर नॉट एबल टू यूटिलाइज द इंसुलिन प्रॉपरली. This is the strong predictor of type 2 diabetes, closely associated with obesity. Mostly, type 2 diabetes, we cannot say 100% cases, but in most of the cases, the patients who is having a type 2 diabetes are obese, and that obesity, the fatty cells, is causing the insulin resistance. Several, of course, there are several other causes of the insulin resistance also. जैसे हमने बताया कि strong genetic factor हो सकता है. Some medications also can lead to insulin resistance. Metabolic syndrome है. Metabolic syndrome मतलब of course main obesity है, pregnancy है, infection और severe illness है, कुछ और disease. Stress के वजह से भी insulin resistance develop हो सकता है. ज़्यादातर लोग ज़्यादा लॉन्ग टर्म स्टेरॉइड यूज़ करते हैं, उनमें भी इंसुलिन रेजिस्टेंस डेवलप हो सकता है. नाउ लेट अस कम टू द बीटा सेल डिस्फंक्शन. मेजर डिफेक्ट इन द इंडिविजुअल्स विद टाइप 2 डायबिटीज, रिड्यूस्ड एबिलिटी ऑफ बीटा सेल्स टू सीक्रेट इंसुलिन इन रेस्पॉन्स टू हाइपरग्लाइसीमिया. क्या होता है, जैसे जैसे हाइपरग्लाइसिमिक कंडीशन ज़्यादा हो जाता है तो मतलब ग्लूकोज का लेवल ब्लड में ज़्यादा हो जाता है तो बीटा सॉरी इंसुलिन का लेवल भी हमारे इसमें ज़्यादा होना चाहिए ताकि उसका डाइजेशन पूरा हो जाए, ग्लूकोज की डाइजेशन हो जाए. लेकिन क्या होता है, बीटा सेल सॉरी हाइपरग्लाइसिमिया ज़्यादा हो गया, ग्लूकोज लेवल शरीर में ज़्यादा बढ़ गया, लेकिन जितना मात्रा में जो इंसुलिन डेवलप सीक्रेट हो रहा है इतना तो हो रहा है, लेकिन देर इज़ ए द क्वांटिटी इज रिक्वायर्ड मोर इन क्वांटिटी टू काउंटर द हाइपरग्लाइसिमिक कंडीशन ऑफ द बॉडी. ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम क्या होता है, कुछ टाइम तक तो बीटा सेल कोप अप कर लेता है, ज़्यादा प्रोड्यूस कर लेता है इंसुलिन, लेकिन ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम बीटा सेल्स धीरे धीरे से अपना क्षमता हो देता है या क्षमता में कमियां आ जाती है, वो धीरे धीरे से इंसुलिन का प्रोडक्शन भी कम होना शुरू हो जाता है. देन देर इज ए ग्रेटर लेवल ऑफ इम्बैलेंस डेवलप्स बिटवीन द हाइपरग्लाइसीमिया एंड द इंसुलिन प्रोडक्शन. देखिए इसमें इफ़ यू सी दिस क्रॉनिक हाइपरग्लाइसीमिया हो गया, उसके साथ साथ ओवर सेक्रेशन ऑफ इंसुलिन टू कॉम्पनसेट फॉर द इंसुलिन रेजिस्टेंस दैट लीड्स टू ग्लूकोटॉक्सिसिटी एंड द लाइपोटॉक्सिसिटी, हायर सर्कुलेटिंग फ्री एसिड्स दैट अल्टीमेटली लीड्स टू द बीटा सेल डिसफंक्शन. जैसे हमने बताया जेनेटिक ससेप्टिबिलिटी हो सकता है, ओबेसिटी हो सकता है, हमारा लाइफस्टाइल हो सकता है, दैट मे लीड टू आइदर बीटा सेल डिसफंक्शन और द इंसुलिन रेजिस्टेंस एंड दैट अल्टीमेटली लीड टू द टाइप 2 डायबिटीज. जैसे इंसुलिन रेजिस्टेंस, मान लीजिए डाइट हाई इन रिफाइंड कार्बोनेट्स है, लो इन माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है, सेडेंटरी लाइफस्टाइल है या जेनेटिक फैक्टर है, दैट अल्टीमेटली लीड्स टू द इंसुलिन लेवल्स इंक्रीज इन द ब्लड स्ट्रीम. मतलब जितना ग्लूकोज की लेवल ब्लड में बढ़ गया उसको कॉम्पनसेट करने के लिए इंसुलिन लेवल ब्लड स्ट्रीम में बढ़ जाता है. सेल्स बिकम रेजिस्टेंस टू इंसुलिन, देन इट लीड्स टू ब्लड ग्लूकोज एंड द इंसुलिन लेवल्स आर हाई इन द ब्लड. पैंक्रियास डिक्रीजेस इंसुलिन प्रोडक्शन ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम, ब्लड ग्लूकोज लेवल्स रिमेन हाई इन द बॉडी. That ultimately leads to a condition called type 2 diabetes.
More than 80% of the patients progressing type 2 diabetes are insulin resistance. जैसे हमने पहले बताया mostly beta cell dysfunction से जो type 2 diabetes है that can be said as only 20% of the cases में ही beta cell dysfunction type 2 में मिल जाता है. बाकी more than 80% like 83% बता रहे 83% of the cases में मेनली इंसुलिन रेजिस्टेंस के वजह से वो टाइप 2 डायबिटीज डेवलप हो जाता है. जैसे हमने पहले बताया इंसुलिन रेजिस्टेंस दैट विल आल्सो लीड टू एक्ट्स ऑन द लिवर दैट ग्लूकोज आउटपुट वहाँ बढ़ना शुरू हो जाता है और ग्लूकोज अपटेक बाय दी मसल्स रिड्यूस हो जाता है. ग्लूकोज अपटेक बाय द एडिपोज सेल्स दैट अल्टीमेटली लीड्स टू द हाइपरग्लाइसेमिक कंडीशन. मेनली जो कॉम्प्लिकेशंस मैंने जो पहले बताया कि माइक्रोवैस्कुलर एंड मैक्रोवैस्कुलर में overall 75% of the patients with the type 2 diabetes die from the cardiovascular disease as per the survey. Zarur nahi hai ki 75% cases mein ho hi jayega, lekin you can say the most of the cases the cardiovascular disease is the main cause of mortality. Again, insulin resistance is very closely linked to the cardiovascular disease. People present in more than 80% of the people with type 2 diabetes approximately doubles the risk of a cardiac event, maybe cardiac failure ho sakta hai, heart attack ka cases ho sakta hai. Ye isme ye double ho sakta hai. Implicated in almost half of the CHD events in individuals with type 2 diabetes. इसमें एक्चुअली इंसुलिन रेजिस्टेंस का वजह से होता क्या है, मतलब क्यों कार्डियोवैस्कुलर डिजीज आ जाते हैं या कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में प्रॉब्लम क्यों हो जाता है. बिकॉज ऑफ द इंसुलिन रेजिस्टेंस देयर इज अ हाइपरग्लाइसीमिया. Dyslipidemia that may lead to hypertension, damage to the blood vessels, clotting abnormalities aa sakta hai, inflammation that may lead to atherosclerosis. Atherosclerosis matlab hamari jo blood vessels hai usme fat ka deposition shuru ho jata hai dheere dheere se over a period of time, maybe over a period of years uski jo blood vessels ka jo ल्यूमेन है जो सर्कल में जो ब्लड पास ऑन हो जाता है उसकी जो एरिया है वो कम होना शुरू हो जाता है. ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम हाइपरटेंशन डेवलप हो जाता है. धीरे धीरे से जिस पार्ट पर ब्लड सर्कुलेशन सही मात्रा में पहुंचना चाहिए इतना मात्रा में ब्लड वहां पहुंच नहीं पाता है. इस वजह से धीरे धीरे से हो सकता है कि डिलेड वुंड हीलिंग का है या कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में डायरेक्ट प्रॉब्लम भी आ सकता है. इस तरफ से इंसुलिन रेजिस्टेंस इज हैविंग ए डायरेक्ट और द इनडायरेक्ट लिंक ऑन द कार्डियोवास्कुलर सिस्टम. अगेन कमिंग बैक टू द वन ऑफ द रिस्क फैक्टर 90% ऑफ द पीपल विद टाइप 2 डायबिटीज आर ओवरवेट और ओबेसिटी. अभी क्या लिंक है ओबेसिटी और डायबिटीज में. जैसे ओबेसिटी बढ़ जाता है देयर इज ए इंक्रीज्ड नंबर एंड साइज ऑफ द एडिपोज टिश्यूज. दीज एडिपोज टिश्यूज मॉड्यूलेट एनर्जी बैलेंस बाय रेगुलेटिंग द फूड इनटेक एंड द एनर्जी एक्सपेंडिचर. दे आल्सो हैव इफेक्ट ऑन द ग्लूकोज बैलेंस. एडिपोज टिश्यूज कॉज इंसुलिन रेजिस्टेंस. सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लमेटिक है हमारी ओबेसिटी के साथ डायबिटीज में दैट क्रिएट्स द इंसुलिन रेजिस्टेंस.
In obese individuals, adipose tissue releases increased amounts of non-esterified fatty acids, glycerol, hormones, pro-inflammatory cytokines, and other factors that are involved in the development of the insulin resistance. Insulin resistance लाने के लिए जितना contributing factor है वो सब obese individuals में मिलना शुरू हो जाते हैं, कुछ ना कुछ कारण से, कुछ ना कुछ तरीके से वो जो इंसुलिन रेजिस्टेंस का जो प्रोसेस है वो बढ़ना शुरू हो जाता है. अनदर वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर इज स्ट्रेस. स्ट्रेस आप लोग जानते ही है, स्ट्रेस एनहांसेस द रिक्वायरमेंट ऑफ द ग्लूकोज लेवल. तब तक ग्लूकोज का डाइजेशन या ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म ठीक से नहीं होता है तो वहाँ उसका सप्लाई नहीं होता. दिस लीड्स टू द हाइपरग्लाइसेमिक स्टेट. व्हेन देयर इज ऑलरेडी हाइपरग्लाइसेमिक स्टेट द ग्लूकोज रिक्वायरमेंट ड्यूरिंग स्ट्रेस फर्दर ओवरबर्डन्स द सिस्टम. जैसे ही स्ट्रेस के वजह से ग्लूकोज का डिमांड बढ़ जाता है, एक तरफ से तो ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म हो नहीं पा रहा है, दूसरा तरफ से जो ग्लूकोज का रिक्वायरमेंट बढ़ते जा रहा है दैट ओवरबर्डन्स द एंटायर सिस्टम एंड दैट अल्टीमेटली कॉम्प्लिकेट्स द एंटायर प्रोसेस ऑफ और पैथोफिजियोलॉजी ऑफ द डायबिटीज. मेनली हम जो डायबिटिक मैनेजमेंट में बैरियर्स क्या है इन अचीविंग गुड ग्लाइसेमिक कंट्रोल, प्राइमरली हम ये कह सकते हैं कि इनएडक्वेट टारगेटिंग ऑफ अंडरलाइनिंग पैथोफिजियोलॉजी. मैं शुरुआत से ही आपको बताया था कि हम इसको समझे तो सही, डायबिटीज है क्या चीज़ और डायबिटीज में होता क्या है और क्यों होता है. तब तक इस बात को हम ढंग से समझेंगे नहीं या फिजिशियन ढंग से समझेगा नहीं इंडिविजुअल केसेस में, तब तक उसकी जो ट्रीटमेंट है वो ढंग से नहीं हो पाएगा. दैट्स व्हाई इट इज सेड इनएडक्वेट टारगेटिंग ऑफ द अंडरलाइंग पैथोफिजियोलॉजी इंक्लूडिंग द रिस्क फैक्टर्स और कॉम्प्लिकेशंस, इसलिए जो उसमें है वो स्लो हो जाता है. अब नाउ कमिंग टू द मेन इश्यू मतलब लाइन ऑफ ट्रीटमेंट क्या होना चाहिए हमारे इसमें. टैकलिंग द अंडरलाइन कॉसेस, हो सकता है ओबेसिटी है या स्ट्रेस है, जेनेटिक फैक्टर है तो ऑब्वियसली हम इतना उसमें मदद नहीं कर पाएंगे कोई भी सिस्टम हो, लेकिन अंडरलाइनिंग कॉसेस क्या है उसको सबसे पहले एक्सप्लोर करें ताकि उसके हिसाब से जो रिस्क फैक्टर है उसको मॉडिफाई करें. करंट स्ट्रेटजीज आर एम्ड एट अमिलोरेशन ऑफ इंसुलिन रेजिस्टेंस. डाइट है, एक्सरसाइज है, वेट लॉस है, ड्रग थेरेपी है, मतलब मेडिसिन लेकर या बाकी जितना भी हमारा लाइफस्टाइल चेंजेस करके भी हम इंसुलिन रेजिस्टेंस को काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं. ऑगमेंटेशन ऑफ इंसुलिन सप्लाई, जहां खासकर जो इंसुलिन टाइप 1 डायबिटीज़ है वहां हमें इंसुलिन सप्लाई की ज़रूरत पड़ेगा, वहां उसको जितना मात्रा में चाहिए उतना मात्रा में इंसुलिन सप्लाई हो. एंड इफ देर इज़ ए पॉसिबिलिटी रिवर्सल ऑफ बीटा सेल एक्टिविटी, जहाँ इंसुलिन प्रोडक्शन कम हो रहा है बीटा सेल में या बीटा सेल में कुछ माइनर प्रॉब्लम है या रिवर्सिबल प्रॉब्लम है वहाँ, तो उसको हम बीटा सेल को रिवर्स करके सही मात्रा में इंसुलिन प्रोडक्शन को ऑप्टिमम लेवल पर ला सकते हैं. फर्दर थेरेपीज प्रोबेबली विल टारगेट इंसुलिन रेजिस्टेंस यूजिंग ए मल्टी फैसेटेड अप्रोच. जैसे मैंने बताया कि मेडिसिन के साथ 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 हमारा अपना लाइफस्टाइल चेंज करने से, अपना डाइट में मॉडिफिकेशन करने से, हमारा जो सेडेंटरी लाइफस्टाइल है उसको थोड़ा एक्टिव लाइफ मोड में लाने से, कुछ आधा घंटे एक घंटे का इसी हिसाब का कुछ भी एक्सरसाइज है वो अपनाने में, इस तरह की मल्टी फैसेटेड अप्रोच से हम इंसुलिन रेजिस्टेंस को कम कर सकते हैं और डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में या डायबिटीज़ को मैनेज करने में हम निजात पा सकते हैं. हेपेटिक ग्लूकोज प्रोटेक्शन यूजिंग
gluconeogenesis inhibitors or fat oxidation using different methods. Attempts also could be made to stimulate the energy expenditure. जैसे हम एक तो diet consumption थोड़ा कम करने से या modify करने से, secondly calorie burning exercise के हिसाब से या कुछ अन्य method से हम energy expenditure को भी बढ़ा सकते हैं. Now let us come to the how yoga can help in the management of the diabetes plus risk factor management. First and the foremost thing is the weight control. Halaki weight control mein baki jo vigorous exercise ko ya जिम या इस तरह के एक्सरसाइज को आप कंपेयर करेंगे तो हो सकता है कि योग के माध्यम से योगिक आसनास या क्रियास या सूर्य नमस्कार के माध्यम से इतना इमीडिएट रिलीफ तो नहीं होगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में आपको विदाउट वेयर एंड टेयर एक ऑप्टिमम या आइडियल वेट मैनेजमेंट करना है तो यू मस्ट रिसोर्ट टू दी yogic method. That is the, as we have seen, 90% of the cases mein jo khas kar jo type 2 diabetes mellitus hai, that is linked to the obesity. Yog ek aise ek madhyam hai wo hamara weight ko regulate karne mein bahut madadgar sabit ho sakta hai. Dusra jo main risk factor hai stress, उसको रिड्यूस करने में प्रोबेबली इन द एंटायर वर्ल्ड जो स्ट्रेस को सही ढंग से मैनेज करने में अदर देन योगा प्रोबेबली देर मे नॉट बी ए बेटर टूल इन द एंटायर वर्ल्ड. ये नहीं कि मैं योग से जुड़ा हूँ इसलिए बोल रहा हूँ, बट द डिफरेंट प्रैक्टिसेस आइदर इट में प्राणायाम, मेडिटेशन, रिलैक्सेशन टेक्निक्स या जितना भी योगिक टेक्निक्स हैं, दे ऑल अल्टीमेटली हेल्प्स इन दी स्ट्रेस रिडक्शन. इन इधर हम स्ट्रेस रिडक्शन से भी ज़्यादा मैं ये कहना चाहूँगा कि स्ट्रेस को मैनेज करना, मतलब स्ट्रेस रिडक्शन मतलब मान लीजिए किसी का वेरी नियर एंड डियर की डेथ हो गया, लॉस ऑफ लाइफ हो गया, या किसी का बिजनेस में बहुत लॉस हो गया विच इज़ इररिकवरेबल और इररिपेरेबल, ऐसे कंडीशन में हम स्ट्रेस को कम कैसे करेंगे. उसमें मैं पर्सनली मानता हूँ कि वहाँ उस तरह की कंडीशन में या आम तौर पर स्ट्रेस को हम रिड्यूस नहीं कर सकते, लेकिन स्ट्रेस को एक मैनेज कर सकते हैं, उसको मॉडरेट कर सकते हैं ताकि जो स्ट्रेस रेस्पॉन्स पैटर्न है उसको हम बदल के नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ उसको बदल सकता है. एक एग्जांपल देना चाहूँगा, अभी से फॉर एग्जांपल एक हम आम तौर पर देखते हैं ड्यूरिंग दी रिजल्ट ऑफ दी 10th बोर्ड या 12th की बोर्ड एग्ज़ाम आते ही पेपर में देखते हैं कि हम फलाना इसमें लड़की या लड़के ने कम मार्क आ गया, एक मार्क कम आ गया या फेल हो गया तो उन्होंने सुसाइड कर लिया. लेकिन आउट ऑफ द टोटल परसेंटेज कितना परसेंटेज हम ऐसे केसेस देखते हैं, हार्डली में भी 0.001% और 0.01%. लेकिन बाकी ये तो नहीं है कि इतना ही लोग फेल हुए हैं, बाकी लोग भी फेल हुए. इसमें क्या होता है कि जो हमारा अप्रोच है स्ट्रेस की तरफ या कोई भी फेल्योर है, कोई भी एक सैड सिचुएशन है, उस तरफ की सिचुएशन में हमारा जो अप्रोच है उसको बदलने के लिए योग मदद करता है. कैसे, एक लड़की या लड़के ने 12वीं में फेल होने की वजह से सुसाइड करने का तरीका अपनाया तो दूसरा वो सोचता रहे कोई बात नहीं, इस बार मैंने फेल हो गया तो अगले बार और मेहनत करके मैं 90% से ऊपर लाऊं. इस तरफ का एक वर्शन भी है उसमें,
उस तरफ की अप्रोच भी डेवलप होता है, उस तरफ की एक पॉजिटिव अप्रोच लाने के लिए योग की जो प्रैक्टिस है वो मदद करता है हमें, ताकि जो नेगेटिव साइड को छोड़कर हमें पॉजिटिव साइड में लाने के लिए योग मदद करता है। इसके साथ साथ ऑब्वियसली सिस्टमिक जो बेनिफिट्स है इन टर्म्स ऑफ रिड्यूसिंग दी स्ट्रेस हार्मोन्स है, बाकी जो हमारे ब्रेन पर हाइपोथैलेमस है, लिम्बिक सिस्टम है, उसमें जो एक्ट करना है, ये सब तो होता ही है, लेकिन एक आम तौर पर एक पॉजिटिव अप्रोच लाइफ को देने में योग बहुत मददगार साबित होता है। योगा फॉर सिस्टमिक ऑर्गेनिक रिपेयर बाई इंड्यूसिंग मोर ब्लड सप्लाई टू दी पर्टिकुलर ऑर्गन, से फॉर एग्जाम्पल बीटा सेल डिस्फंक्शन है, रिपेयरेबल है, सिस्टमिक प्रॉब्लम है, उसको हम मोर ब्लड सप्लाई करके कुछ आसन करके बीटा सेल डिस्फंक्शन को या बीटा सेल को एक्टिवेट करके या पैंक्रियास को एक्टिवेट करके हम उसमें सही मात्रा में, ऑप्टिमम मात्रा में, पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन का प्रोडक्शन को वापस ला सकते हैं, अल्टर द इंसुलिन रेजिस्टेंस में भी जीनोटिक मैनिपुलेशन। हालांकि अभी इतना रिसर्च इसमें हुआ नहीं है कि जेनेटिक पैटर्न को भी योग बदल सकता है, लेकिन देर इज ए ट्रेसेस ऑफ एविडेंसेस विच आर अवेलेबल इन द रिसर्च रिलेटेड टू दी जेनेटिक मैनिपुलेशन थ्रू योगिक मेथड्स। मतलब इवन आपकी जो इंसुलिन रेजिस्टेंस जेनेटिक के वजह से है, परंपरागत भी जो वो प्रॉब्लम आ रहा है उसको भी हम या उसको भी योग करने से हम उसको बदल सकते हैं, दैट इज फॉर श्योर। योगिक डाइट है, लिमिटिंग द एक्सटर्नल सप्लाई ऑफ ग्लूकोज, जितना हम एक मिताहार का कॉन्सेप्ट है योग में, मिताहार मतलब जितना थोड़ा कम का है, लेकिन ये नहीं कि कैलोरी या उधर फास्टिंग का या उपवास का जो कॉन्सेप्ट है वो नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत मैनिपुलेशन करने से, मॉड्यूलेट करने से हम इसको एक्सटर्नल सप्लाई, ऑलरेडी ग्लूकोज का क्वांटिटी शरीर में बढ़ा हुआ है, फर्दर आप बाहर से ग्लूकोज का सप्लाई करते रहेंगे, इसलिए हम कहते हैं कि मीठा काम का ये या मीठा मत का ये, दैट प्रिवेंट्स द एक्सटर्नल सप्लाई ऑफ द ग्लूकोज। इसमें जो योगिक डाइट के हिसाब से जो मिताहार का कॉन्सेप्ट ये है कि जो स्टमक की या पेट की आधा भाग सॉलिड से भरा हो और 1/4 रीजन इज फिल्ड विद टू बी फिल्ड विद लिक्विड एंड 1/4 हवा के लिए खाली छोड़ना चाहिए। इसके लिए मैं एक सिंपल एग्जांपल देता हूँ। आमतौर पर अभी मान लीजिए आप मिक्सी है, मिक्सी का जार है, उसमें पूरा कुछ सामान भर के उसकी ऊपर तक, मतलब ढक्कन लगने वाला जो ऊपर तक उसको लगा के आप मिक्सी को जार को घुमा देंगे, तो क्या जो डिजायर्ड रिजल्ट आपको मिलना चाहिए या जो भी सामान आपने जार के अंदर डाला है वो पूरी तरफ से उसमें हो जाएगा? नहीं हो पाएगा, है ना? इसलिए इसमें हमें थोड़ा बहुत पानी डालना चाहिए और थोड़ा जगह भी छोड़ना चाहिए, है ना? खासकर आधे से थोड़ा ज़्यादा आप भर के, जार को भर के आप इसको घुमा देंगे तो पूरी तरह से, अच्छी तरह से जो भी चर्निंग होना है, जो भी उसका पाउडर मिलना है आपको, वो अच्छी तरह से पाउडर निकल कर आएगा। उसी हिसाब से सोचिए पेट भी, है ना? आप पूरा पेट को भरिए तो कैसे वो पूरी ढंग से डाइजेशन होगा, टाइमली नहीं हो पाए। इसलिए योगिक कॉन्सेप्ट के हिसाब से हम ये कहते हैं कि इसमें हाफ ऑफ दी स्टमक शुड बी फिल्ड विद सॉलिड फूड, 1/4 शुड बी विद वाटर एंड 1/4 शुड बी केप्ट वैकेंट फॉर दी एयर। ये बेसिक कॉन्सेप्ट को लेकर हम चलते हैं। हालांकि जब हम आगे बढ़ते हैं या भगवद गीता का हिसाब से हम बात करते हैं तो सात्विक फूड है, राजसिक फूड है, तामसिक फूड है, इस तरफ के कॉन्सेप्ट भी आता है, लेकिन
मेनली हम डिजीज कंडीशन को लेकर हम बात करते हैं, तो वो खासकर जो मिताहार कॉन्सेप्ट के ऊपर हम बात करते हैं और उसी कॉन्सेप्ट को या प्रिंसिपल को हम फॉलो करते हैं। दूसरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर है, जितना कॉम्प्लिकेशन या डायबिटीज पेशेंट में देखते हैं या आने वाला कॉम्प्लिकेशन होगा उसको ध्यान में रखते हुए हमें एक होलिस्टिक अप्रोच लेकर हम उसको हमें मैनेज करना चाहिए, तभी जाके हम जितना भी जो डायबिटिक पेशेंट्स है उसका जो मोर्टैलिटी है दैट इज़ नॉट बिकॉज ऑफ द प्राइमरली बिकॉज ऑफ द डायबिटीज बट बिकॉज ऑफ द कॉम्प्लिकेशंस विच आर सीइंग इन द डायबिटीज दैट इज द मोर्टैलिटी इज बिकॉज ऑफ दोज कॉम्प्लिकेशंस। मैं यहीं तक इसको समाप्त करूँगा। जो जो प्रैक्टिसेस योग के द्वारा खासकर जो डायबिटिक पेशेंट्स के लिए जो पेशेंट्स लोग जो करना चाहिए उसको हम एक वीडियो के माध्यम से आपके सामने प्रस्तुत करेंगे, आधा घंटे का है। कोशिश करिए इसको डाउनलोड करके या अपना कहीं इसको स्टोर करके जो भी डायबिटिक पेशेंट्स है वो कृपया इसको रेगुलर बेस पर प्रैक्टिस करते रहिए अलॉन्ग विद द मेडिसिन, जो भी मेडिसिन है वो तो लेते रहिए। एंड अगेन दीज प्रैक्टिसेस कैन नॉट बी ट्रीटेड एज ए सप्लीमेंट टू एनी ट्रीटमेंट ऑन गोइंग ट्रीटमेंट, लेकिन एक एडेड एडवांटेज मिलेगा आपको वेट कंट्रोल में, स्ट्रेस रिडक्शन में, आपके इंसुलिन रेजिस्टेंस के लिए, इस तरह की जो भी कॉजेस है उसमें उसको कम करने में, रिड्यूस करने में आपको बहुत मदद मिलेगा। इन्हीं कुछ शब्दों के साथ में अपना वाणी को विराम देता हूँ। नमस्कार। इसको बंद करके इसको चला शेयर थर्टी मिनट को थोड़ा आगे कर लेंगे। नहीं नहीं अभी डॉक्टर आचार्य ने डायबिटीज क्या है, उसके टाइप्स क्या है, उसके कॉम्प्लिकेशंस क्या है, इसके बारे में विवरण दिया है। अभी उसमें डायबिटीज को कैसे कंट्रोल करना होगा योगा थ्रू योगा मतलब कुछ आसनास वो बताएंगे, मतलब एक्सप्लेन करेंगे, उसके साथ डेमोन्स्ट्रेशन दिया जाएगा, वो प्ले करेंगे। जस्ट वेट फॉर ए वाइल।
Inhaling deeply with the expansion of the abdominal exhale and shut through the gas. Yeah. So, gently bend forward. Bend. Place your hands. Exhale completely. And hold your breath. While holding the breath, move the abdomen in and out. Repeat this practice. In the back of the back. Avoid space in each other. Exhale and restore the right side. Inhale, come back to center. And to the left side, feet stretch. Jumps up over your head. Elbows attached to the ears. Align the spine. Bring that to the just inhale slowly and raise your arms upward. So and slowly bend forward. The side of the feet. What's the word left? It's a body. The elbows parallel to each other. Inhale, drop the head backward. There, bend backward from the lower reach. Back. Let's start. Take your hands back. Back. Step by. Shards. That's it. And similarly, do it on the left side. Big toes should touch each other. Hands over your knees, Vajrasana. Step down. And so, next straight. Elbows, back, shoulders, pull down. Spread this. If you're suffering hypertension, इसमें कुछ लोगों का कंप्लेंट्स आ रहा है कि आवाज़ नहीं आ रहा है. मैं थोड़ा बीच बीच में बोलना चाहूँगा. दिस इज़ कॉल्ड उष्ट्रासना और टाइम की वजह से हम इस वीडियो को भी थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ा रहे हैं. और दिस विल बी अवेलेबल टू यू इन दी वेबसाइट ऑफ द CGHS. आप लोग टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं कि क्यों भगा रहे हैं.
जितना फील के साथ आप लोग आसनास को या प्रैक्टिसेस को करेंगे इतना बेनिफिट ज़्यादा होगा। नेक्स्ट उसी पोजीशन में अपना दोनों पैर को और थोड़ा फैला के हिप्स के ऊपर बैठना है। शशांकासन स्थिति, इसको हम वक्रासन कहते हैं। अर्धमत्स्येन्द्रासन इसकी नेक्स्ट स्टेप है। कुछ लोग अर्धमत्स्येन्द्रासन नहीं कर पाते हैं, मुश्किल है, तो हम इसको वक्रासन में ही वक्रासन से ही शुरू करते हैं। हालांकि डिजायर्ड रिजल्ट्स इसमें भी मिल जाता है। एक साइड कर लिया, दूसरा साइड भी ऐसे ही करना है। This gives a very good massaging effect to the abdominal region. We cannot directly say कि specifically say कि pancreas को ही massage मिलता है, ऐसा तो नहीं है, लेकिन abdominal region है, abdominal organs को एक massaging effect इससे मिल जाता है। नेक्स्ट इज भुजंगासन। इसमें भी देयर इज अ ब्यूटीफुल स्ट्रेच इन द फ्रंट पोर्शन ऑफ द बॉडी इंक्लूडिंग द एब्डोमेन, चेस्ट है, नेक तक। नेक्स्ट आसन है शलभासन, सॉरी धनुरासन। अगेन इट गिव्स अ कंप्रेसिंग इफेक्ट टू द एब्डोमिनल रीजन, खासकर जो लोअर एब्डोमेन है। उत्तान पादासन, पेट को टाइट करने के लिए सबसे बढ़िया प्रैक्टिस है। This is Ardhalasan. ये है पवन मुक्तासन। धीरे धीरे से नेक का प्रॉब्लम नहीं है तो नेक ऊपर उठा सकते हैं, अदरवाइज सीधा रख के भी इसको कर सकते हैं। कपाल भाती सब लोग जानते ही होंगे। अनुलोम विलोम प्राणायाम, भ्रामरी स्ट्रेस रिडक्शन के लिए बहुत बढ़िया प्रैक्टिस है। ओके, एक दो क्वेश्चंस बताएं पार्टिसिपेंट ने, पार्टिसिपेंट्स कुछ क्वेश्चंस इसमें पूछा है, जैसे कुछ वैक्सीनेशन के बारे में है, डायबिटिक कॉम्प्लिकेशंस न्यूरोपैथी के बारे में है, बट उस सब को यहां डिस्कस नहीं कर पाएंगे, इरेलेवेंट टॉपिक इसमें नहीं है,
तो दूसरा इसमें रिलेवेंट टॉपिक में डॉक्टर भट्टाचार्य है, व्हाट इज द सिंपलेस्ट योगा एक्सरसाइज टू प्रिवेंट डायबिटीज, एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछा है, इसमें आप कुछ जवाब दे पाएंगे? नहीं, इसमें सिंपलेस्ट के हिसाब से तो ऐसा कुछ नहीं है। वी मस्ट अंडरस्टैंड दैट योगा डजेंट वर्क एज ए पिल, है ना। आपको फीवर आ गया, आपने पैरासीटामल खा लिया 8 घंटे के लिए, आप फीवर से निजात पा लिया, ऐसे नहीं हो पाएगा। एक सेटअप होलिस्टिक प्रैक्टिसेस है, मतलब क्रिया से लेकर सूर्य नमस्कार, कुछ लूजनिंग एक्सरसाइज, कुछ आसनास, दो तीन प्राणायाम, थोड़ा बहुत मेडिटेशन, ये सब एक आधा घंटे का भी एक शेड्यूल लेकर हम चलते रहेंगे और रेगुलर प्रैक्टिस करते रहेंगे तो सर्टनली वी कैन प्रिवेंट दी नॉट ओनली डायबिटीज, एनी ऑफ दी हेल्थ कॉम्प्लिकेशंस को उसको हम प्रिवेंट कर सकते हैं। इसमें एक बात इसमें कहना चाहूँगा, पतंजलि ने अपना सूत्र में ही 200 BC पहले, मतलब 200 BC के आसपास में ही बताया कि योग की जो इफेक्ट कब होगा, दीर्घ काले निरंतर, मतलब दीर्घ काल प्रोलॉन्ग्ड पीरियड के लिए आपको करना है। और ये भी नहीं है कि आज कर लिया, एक हफ्ते के बाद एक बार कर लिया, फिर 3 हफ्ते के बाद एक बार कर लिया, फिर 1 महीने छोड़ के कर लिया, ऐसे भी नहीं हो। दीर्घ काला फॉर यस टुगेदर एंड निरंतर रेगुलरिटी भी चाहिए इसमें। इस मंत्र को आपको अंडरलाइन करना है और उसको पालन करना है, तभी योग की इफेक्ट मिलेगी। हाँ धन्यवाद। और दूसरा इसमें है ना, बहुत सारे लोगों का कंप्लेंट्स ये था ऑडिबल नहीं था, जो इसलिए वो लोग पूछ रहे कोई इसमें वीडियो दोबारा देखने के लिए लिंक मिल सकता है क्या, ऐसा पूछ रहे हैं वो ये तो आप इस वेबसाइट में डाल ही रहे हैं। सीजीएचएस में वेबसाइट। ठीक यस है, सीजीएचएस वेबसाइट में इसका पूरा है, पिछले वाला भी है, पिछले वाला भी है। अच्छा एक सूचना है, इसमें सीजीएचएस वेबसाइट में जाइए, उसमें बेनिफिशियरी का कॉलम है, उसके नीचे इसका लिंक मिलेगा, तो सभी लोग इसको इसका फायदा ले सकते हैं। तो इसके साथ आज का कार्यक्रम हम समाप्त करेंगे, उससे पहले डॉक्टर ईश्वर आचार्य जी हैं फॉर टुडेज मैग्निफिसेंट प्रेजेंटेशन ऑन योगिक मैनेजमेंट ऑफ डायबिटीज। आई थैंक ऑन बिहाफ ऑफ सीजीएस डॉक्टर आचार्य जी एंड और जो हमारा सत्येंद्र कुमार योगा थेरेपिस्ट है उनके लिए भी, और होप ऑल पार्टिसिपेंट्स बेनिफिटेड थ्रू दिस अटेम्प्ट। आई थैंक यू ऑल पेशेंट हियरिंग एंड थैंक्स टू द टेक्निकल टीम आल्सो। वी विल मीट अगेन इन द नेक्स्ट वेबिनार सीरीज ऑन सेकेंड एंड फोर्थ ट्यूजडे ऑफ द मंथ। थैंक यू वन एंड ऑल। थैंक यू सो मच।